नमस्कार, हरिओम ऑल ऑफ़ यू। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द नेचर इज़ गिफ्ट ऑफ हेल्थ में। आज हम बात करेंगे सूर्य मुद्रा और लिंग मुद्रा के बारे में। सूर्य मुद्रा में आपको क्या करना है, अपनी अनामिका उंगली और थम्स, अपने थंब को अनामिका उंगली के मूल में इस प्रकार से लगा देना है और 3 उंगलियां अपनी सीधे रखनी है। अपने अंगूठे को, अपने थम्स को अपनी अनामिका उंगली के मूल में इस प्रकार से लगा देना है। इसको बोलते हैं सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा क्या करती है, जिस किसी को भी अपना वेट कम करना है वह सूर्य मुद्रा का अभ्यास कर सकता है। जिस किसी को कोलेस्ट्रॉल की समस्या है वह सूर्य मुद्रा का अभ्यास कर सकता है। जिस किसी को मधुमेह, डायबिटीज़ है, जिस किसी को लीवर की प्रॉब्लम है, वह सूर्य मुद्रा का अभ्यास कर सकता है। इसी में एक और मुद्रा आती है हमारी लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा में हमें क्या करना है, अपने बाएं हाथ और दाएं हाथ इन दोनों को आपस में ऐसे क्रॉस कर लेना है। क्रॉस करने के बाद हमारे बाएं हाथ का अंगूठा जो है ये ऐसे दाएं हाथ की उंगलियां इसमें ऐसे आना चाहिए और ये ऐसे सारी उंगलियां ऐसे क्रॉस हो जाएंगी और बायां हाथ ऐसे अंगूठा खड़ा रहना चाहिए। लेफ्ट हैंड का थंब खड़ा रहना चाहिए। इसको बोलते हैं हम लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा क्या करता है, शरीर में गर्मी बढ़ा देता है। तो इससे क्या होता है, जिस किसी को सर्दी है, जुखाम है, खांसी है, दमा है, इन सब चीज़ों में अत्यंत लाभदायक है लिंग मुद्रा। जिस किसी को साइनस की प्रॉब्लम है, सर्दी जुखाम है, यह मुद्रा, इस अभ्यास से हम सर्दी जुखाम, खांसी और दमा को स्वस्थ कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा देखें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, अगली वीडियो में आपके साथ मिलेंगे एक नए सब्जेक्ट के साथ। ओम।